अस्सलाम वालेकुम। एम्ब्रोशिया यानी कि रेगवीट, इस इंटायर प्लांट से ये दवाई एम्ब्रोशिया बनाई जाती है। अगर हम एम्ब्रोशिया की अलामात के बारे में बताएं तो इसकी पहली अलामत ज़ुकाम, नज़ला, वाटरी नोज़, वाटरी डिस्चार्ज फ्राम नोज़, मतलब नाक पानी की तरह बहे और इसके साथ साथ मरीज़ को छींकें आती हैं। दूसरी अहम तरीन अलामत जो एम्ब्रोशिया के अंदर पाई जाती है वो है आँख के ऊपर पपोटों पर ख़ारिश का होना। इचिंग, एनाइन इचिंग, यहाँ पे उसने एनाइन लिखा है कि तंग करने वाली ख़ारिश। तो जब कभी भी आपको कभी ऐसा मरीज़ दिखे कि जिसके पपोटों पर शदीद तरीन खुजली ख़ारिश हो तो आप उस मरीज़ को ये दवाई एम्ब्रोशिया दे सकते हैं। एम्ब्रोशिया चूँकि एक छोटी सी दवा है लेकिन इसकी ये अलामत कि आँखों के ऊपर पपोटों पर ख़ारिश का होना इसको दूसरी तमाम दवाइयों से अलग करती है। इसके साथ साथ आँखों में जलन, आँखों से पानी आना भी इस दवा के अंदर पाया जाता है। साथ ही साथ इस दवा में वूपिंग कफ, रात के वक्त काली खांसी का बढ़ जाना भी पाया जाता है और ख़ुसूसन मौसम ख़िज़ा में अगस्त के मंथ के दौरान इसके मरीज़ को दस्त होते हैं, डायरिया और पेचेस की शिकायत भी पाई जाती है। शुक्रिया।